डियर स्टूडेंट क्लास 11th सब्जेक्ट बायोलॉजी टुडे एट दिस कंटेंट वी आर गोइंग टू स्टडी द बायोडाइवर्सिटी नॉमेनक्लेचर ऑफ डिफरेंट लिविंग ऑर्गेनिज्म वेरियस सिस्टम ऑफ नॉमेनक्लेचर कॉन्सेप्ट ऑफ स्पीसीज एंड टैक्सोनॉमिक हायरार्की. डियर स्टूडेंट द लिविंग वर्ल्ड दैट चैप्टर इज इंट्रोडक्शनरी चैप्टर फॉर 11th क्लास. डियर स्टूडेंट जैसा कि आप पहले से जानते हैं होल द यूनिवर्स इज मेड अप ऑफ टू थिंग एज अ बायोलॉजिस्ट. बायोलॉजी के अकॉर्ड सारा यूनिवर्स या ब्रह्मांड लिविंग और नॉन लिविंग से मिलकर बना है. मीन्स होल द यूनिवर्स हैव टू टाइप ऑफ क्रिएशंस और क्रिएचर. फर्स्ट आर लिविंग. लिविंग हैव अ डेफिनेट कैरेक्टर that are living beside remains are non-living. The various characteristics are performed by livings that are discussed with you at previous video. Dear student, living various characters ko bear karte hain. Means they perform respiration, digestion, excretion, reproduction, homeostasis and various other biological system and processes are performed by that creatures are known as the living. Dear student, हमने previous video में different processes के बारे में जाना जिससे हम different creatures को livings कहते हैं. Today's video we are going to study what do you means by biodiversity and how to name that verified or diversified living beings. Dear student, आप पहले से जानते हैं ये universe extensively huge है. इसमें numerous organism हैं, plant, animals, bacteria, virus, PPLOs, MLOs. ये सभी living organism, various nature, various form, various color और डाइवर्सिफाइड शेप को शो करते हैं. हर लिविंग ऑर्गेनिज्म एक दूसरे से डिफर करता है. हर लिविंग ऑर्गेनिज्म में डिफरेंट मिलियंस और ट्रिलियंस टाइप स्पीसीज हैं. ये स्पीसीज अलग अलग मॉर्फोलॉजिकल एंड एनाटॉमिकल करेक्टर में डिफरेंट हैं. मीन्स हमारा यूनिवर्स वेरियस कलर, शेप, फॉर्म, नेचर, फिजियोलॉजिकल एंड एनाटॉमिकल वेरिएशन वाले लिविंग ऑर्गेनिज्म से भरा पड़ा है. दैट लिविंग ऑर्गेनिज्म ग्रो विथ अ इंटीग्रेटेड मैनर विथ हेल्प ऑफ अदर लिविंग ऑर्गेनिज्म दैट इज नोन एज द बायोडाइवर्सिटी. मीन्स बायो मीन्स लिविंग, डाइवर्सिटी मीन्स वेरियस फॉर्म. मीन्स डिफरेंट वेरियस लिविंग्स फॉर्म ऑफ लाइफ survived with integrated manner with a definite place hold the organism which are connected to each other for survival in a place. That number of living organism is called biodiversity or diversity of biology. Means hamara ye universe aquatic, land, air, hygroscopic, फ्लाइंग, क्रीपर्स, रनर्स, बरोविंग, डिफरेंट नेचर वाले प्लांट और एनिमल्स की मिलियंस वैराइटियों से मिलकर बना है. यह वेरियस फॉर्म, वेरियस शेप, वेरियस स्ट्रक्चर वाले लिविंग ऑर्गेनिज्म को हम इंटीग्रेटेड फॉर्म में एक वर्ड देते हैं दैट इज नोन एज द बायोडाइवर्सिटी. सो वी कैन से दैट कीपिंग इन माइंड सच अ लार्ज नंबर ऑफ ऑर्गेनिज्म it is almost impossible to study each organism separately on individual level. It's equally impossible to remember the name and characteristic of all organisms. In order to overcome this difficulty to study the diversity of organisms effectively, taxonomists have classified these organisms systematically. Dear student, first word, what is taxonomy and systematic? The branch of biology
which deal with different taxon. Taxon means different species or organism. So the branch of biology which deal with the different taxon, animals, their characteristic, their nomenclature, their classification, their systematic, their importance, that is known as the taxonomy. So taxonomy is the branch of biology where we study the systematic position, taxonomic category or class, and identify that organism in a simple way. कहने का means ये हुआ, हमारा ये universe million और trillions type के living organism की different species से मिलकर बना है. Human life की short life में, इस short life में इन million और trillions species जिनमें different type की वेरियस डाइवर्सिटी है, उनकी स्टडी करना इम्पॉसिबल है. यदि इनका स्टडी सिंपल वे पर करनी है, इनका यूटिलाइजेशन इजीएस्ट वे पर रन अप करना है, इम्पॉर्टेंस और मेरिट एंड डीमेरिट्स के स्टडी प्रॉपर वे पर करनी है, तब हमारे साइंटिस्ट ने इन्हें एक पर्टिकुलर क्लास में अरेंज किया, सिस्टम को फॉलो किया, और यह सिस्टम, यह कैटेगरी, यह क्लास, यह हायरार्की बायोलॉजी की जिस ब्रांच से स्टडी की जाती है उसे टैक्सोनॉमिक कहा जाता है. सो डियर स्टूडेंट, वर्ड था बायोडाइवर्सिटी. बायो मींस लिविंग, डाइवर्सिटी मींस वेरियस फॉर्म. सो मिलियन एंड ट्रिलियंस स्पीसीज ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म फाउंड ऑन इन आवर अर्थ आर इन आवर यूनिवर्स, दे आर इंटरैक्ट टू ईच अदर एंड सर्वाइव our life on the earth. That living organism or verified or diversified living organism is integrally called biodiversity. Second question जो हमारे दिमाग पर आता है कि जो million, billion और trillions species या living organism हैं, इनके nomenclature की हमें ज़रूरत क्यों पड़ी और हम इनका nomenclature किस तरह कर सकते हैं. So need of classification. आप पहले से जानते हैं our earth have the numbers of living organisms so wide that is impossible to study them without classifying them into definite group of categories. On the basis of similarities and dissimilarities, organisms are divided into different classes. The need of classification can be understood by a similar example in a library. Means कहने का ये हुआ, हमारी अर्थ में मिलियंस और ट्रिलियन स्पीसीज लिविंग ऑर्गेनिज्म की पाई जाती हैं. यदि इन लिविंग ऑर्गेनिज्म की वेरियस स्पीसीज को डिफरेंट टैक्सॉन, कैटेगरी, क्लास के थ्रू सिस्टम में अरेंज करके क्लासीफाई नहीं किया गया तो इनकी स्टडी करना इम्पॉसिबल है. हमारे दिमाग में एक पॉइंट स्टक करता है, वो ये कि इनका नंबर बहुत ज़्यादा है, इन नंबर को किस बेस पर कैटेगराइज किया जाए जिससे इनकी स्टडी सरल हो जाए, या क्या इनको क्लासिफाइड करने से इनकी स्टडी सरल हो जाएगी या नहीं. चलिए इसे एक एग्जांपल से समझते हैं. सपोज देन कोई बुक स्टोर या मेडिसिन शॉप पर यदि आप जाते हैं और वह बुक का एक हीप या ढेर लगाता है या मेडिसिन का एक हीप या ढेर लगा कर रखता है, तब उसे पर्टिकुलर उस मेडिसिन को सर्च करने में होल द डे 2 या 4 दिन लग जाए. लेकिन यदि यह उन बुक्स या उन मेडिसिन्स को वह अल्फ़ाबेटिकली ऑन द बेसिस ऑफ आर्थर, ऑन द बेसिस ऑफ देयर यूटिलाइजेशन, ऑन द बेसिस ऑफ मेरिट एंड दे मेरिट्स, या किसी भी बेसिस के आधार पर उन्हें एक कैटेगरी में अरेंज कर देता है, तब किसी पर्टिकुलर मेडिसिन या पर्टिकुलर बुक्स को सर्च करना ईजीएस्ट हो जाता है या उसका नॉलेज लेना प्रॉपर या सिंपल हो जाता है. इसी तरह हमारे इस अर्थ में पाए जाने वाले डिफरेंट लिविंग ऑर्गेनिज्म, प्लांट, एनिमल्स, बैक्टीरिया, वायरस, पीपीएलओज, एमएलओज, सब के बीच में कोई ना कोई सिमिलरिटीज़ देखने को मिलती है या कोई ना कोई डिससिमिलरिटीज़ देखने को मिलती है. यदि हम डिफरेंट लिविंग ऑर्गेनिज्म में पाई जाने वाले डिफरेंट फिजियोलॉजिकल करेक्टर, डिफरेंट एनाटॉमिकल करेक्टर, डिफरेंट मार्फोलॉजिकल करेक्टर, डिफरेंट शेप, डिफरेंट कलर, डिफरेंट इम्पॉर्टेंस, डिफरेंट सिमिलरिटी या डिफरेंट डिससिमिलरिटी के बेस पर उन्हें पर्टिकुलर क्लासेस में अरेंज कर देते हैं, तो उस अरेंजमेंट के करने से यह मिलियन और ट्रिलियन टाइप की स्पीसीज कुछ क्लासेस में अरेंज हो जाती हैं. इनका आइडेंटिफिकेशन, इनकी स्टडी, इनके फिजिकल
एनाटॉमिकल मॉर्फोलॉजिकल करेक्टरिस्टिक, इनकी मेरिट और डीमेरिट, इनका इम्पोर्टेंस, ये सब जानना इजी हो जाता है, प्रॉपर हो जाता है, सस्टेनेबल हो जाता है। इसलिए हमें लिविंग ऑर्गेनिज्म को क्लासिफाई करने की रिक्वायरमेंट या ज़रूरत पड़ी। सो डियर स्टूडेंट, यदि हम इसे कंक्लूड करें, कंक्लूजन ये निकलता है कि हमारी अर्थ अलग अलग शेप, डिफरेंट साइज, डिफरेंट फिजियोलॉजिकल एनाटॉमिकल कैरेक्टर्स, डिफरेंट फिजियोलॉजी, डिफरेंट मॉर्फोलॉजी वाले मिलियंस और ट्रिलियंस स्पीसीज से मिलकर बना है। इन मिलियन और ट्रिलियन स्पीसीज, जो इसमें प्लांट, एनिमल्स, बैक्टीरिया, वायरस, पीपीएलओस, एमएलओस एक्सेप्ट्रा, सभी ऑर्गेनिज्म कंटेन या इंक्लूड हैं, यदि इनको एक इंटीग्रेटेड नाम दिया जाए जो कि लिविंग के वेरियस फॉर्म हैं, तब हम उन्हें नाम देते हैं बायोडाइवर्सिटी। बायोडाइवर्सिटी मीन्स, बायो मीन्स लिविंग, डाइवर्सिटी मीन्स वेरियस फॉर्म। सो वेरियस फॉर्म ऑफ लाइफ सर्वाइव टू सपोर्ट विथ ईच अदर, दैट नंबर आर मॉस ऑफ दैट लिविंग क्रिएचर्स इज नोन एज द बायोडाइवर्सिटी। सेकेंड क्वेश्चन, वाई बी डू वी नीड टू क्लासीफाई द लिविंग ऑर्गेनिज्म ऑफ बायोडाइवर्सिटी। जैसे कि हमने जाना, हमारी अर्थ में मिलियंस और ट्रिलियन स्पीसीज देखने को मिलती हैं, हमारा जीवन छोटा है और इस शॉर्ट स्पान ऑफ लाइफ में यदि हम इस मिलियन और ट्रिलियंस स्पीसीज की सेपरेटली स्टडी करना चाहते हैं तो यह करना इम्पॉसिबल है। लेकिन यदि हम इन्हें इनमें पाए जाने वाले करेक्टर, जैसे इनका शेप, इनका साइज, इनके एनाटॉमिकल मॉर्फोलॉजिकल फिजियोलॉजिकल करेक्टर, इनमें पाए जाने वाले स्पेशल फीचर्स, इनकी मेरिट और डीमेरिट्स, इन के बेस पर इनको अलग अलग कैटेगरीज में क्लासीफाई कर देते हैं, तो सिमिलर एनिमल्स एक कैटेगरी में और डिफर एनिमल्स अलग अलग कैटेगरी में कैटेगराइज या क्लासीफाई हो जाते हैं, जिससे इनकी स्टडी लीस्ट टाइम में सिंपल वे से प्रॉपर परफॉर्म की जा सकती है। सो डियर स्टूडेंट, इट इज़ द नेसेसिटी टू क्लासीफाई द लिविंग ऑर्गेनिज्म। कुछ पॉइंट्स और हैं, क्लासिफिकेशन हेल्प इन द स्टडी ऑफ ग्रेट डाइवर्सिटी ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म एंड टू अंडरस्टैंड नेचुरल रिलेशन अमॉन्ग देम। क्लासिफिकेशन हमारी इन मिलियन और ट्रिलियंस स्पीसीज की स्टडी करने में सहायता करता है। और दूसरा, हम क्लासिफिकेशन के थ्रू यह भी समझ सकते हैं कि एक लिविंग ऑर्गेनिज्म का एक स्पीसीज का दूसरे स्पीसीज से क्या रिलेशन है, मीन्स इंटर कनेक्शन बिटवीन डिफरेंट स्पीसीज विल बी स्टडाइड विद हेल्प ऑफ क्लासिफिकेशन। क्लासिफिकेशन मेक द स्टडी ऑफ वेरियस ऑर्गेनिज्म सिंपल एंड कन्वीनियंट। क्लासिफिकेशन प्रोवाइड ब्रॉड नॉलेज ऑफ रिगार्डिंग नॉमनक्लेचर ऑफ वेरियस ग्रुप ऑर्गेनिज्म। क्लासिफिकेशन इज मच हेल्पफुल टू आइडेंटिफिकेशन ऑफ ऑर्गेनिज्म, मीन्स क्लासिफिकेशन के थ्रू हम लिविंग ऑर्गेनिज्म को आइडेंटिफाई कर सकते हैं, उसकी टैक्सोनॉमिक पोजिशन जान सकते हैं, दूसरे ग्रुप्स में से उस पर्टिकुलर लिविंग ऑर्गेनिज्म का इंटर रिलेशन क्या है ये समझ सकते हैं, उसका नॉमेनक्लेचर कर सकते हैं, उसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं, उस पर पाए जाने वाले स्पेशल करेक्टर को कॉमनली अंडरस्टैंड या समझ सकते हैं। ये सब वह इवोल्यूशनरी ट्रेंड में कहाँ फिट है ये भी हम क्लासिफिकेशन के थ्रू समझ सकते हैं। जनरली द टर्म क्लासिफिकेशन, सो डियर स्टूडेंट चलिए आते हैं क्लासिफिकेशन पर। जनरली द टर्म्स क्लासिफिकेशन, टैक्सोनॉमी एंड सिस्टमैटिक आर यूज्ड इन सिनोनिम, बट अकॉर्डिंग टू फेमस टैक्सोनॉमिक जी सिम्पसन द स्टडी फील्ड ऑफ ऑल दीज ऑर्गेनिज आर सेपरेटेड। डियर स्टूडेंट, प्रीवियस क्लासेस में हमने कुछ वर्ड या कुछ टर्म क्वाइन किए, जस्ट लाइक व्हाट इज द क्लासिफिकेशन, व्हाट इज द टैक्सोनॉमी एंड व्हाट इज द सिस्टमैटिक। मतलब पिछली क्लासेस में हम इन तीनों वर्ड्स को एक ही मानते थे, बट थ्री वर्ड्स आर नॉट सिमिलर, दे आर सेपरेटेड टू ईच अदर। फर्स्ट, व्हाट इज द क्लासिफिकेशन। क्लासिफिकेशन मींस डिफरेंट टैक्सॉन और डिफरेंट स्पीसीज आर क्लासिफाइड ऑन द बेसिस ऑफ पर्टिकुलर करेक्टर इन अ पर्टिकुलर क्लास एंड क्लासिफाइड इन अ सिस्टम, इट इज़ अ क्लासिफिकेशन। मीन्स क्लासिफिकेशन इज अरेंजमेंट ऑफ स्पीसीज, मीन्स
क्लासिफिकेशन का मतलब है किसी स्पीसीज या उस स्पीसीज में पाए जाने वाले करेक्टरिस्टिक के आधार पर उसे एक पर्टिकुलर क्लास जिससे वो मैच करता है उसमें अरेंज करने की प्रोसेस ही क्लासिफिकेशन है। सेकंड, व्हाट इज़ द टैक्सोनॉमी? टैक्सोनॉमी इज़ द ब्रांच ऑफ बायोलॉजी व्हिच डील विद द स्टडी ऑफ प्रोसीजर्स एंड प्रिंसिपल यूटिलाइज्ड इन क्लासिफिकेशन नॉमेनक्लेचर आइडेंटिफिकेशन ऑफ डिफरेंट टाइप ऑफ ऑर्गेनिज्म। इसका मतलब ये हुआ टैक्सोनॉमी, टैक्सोन मीन्स डाटा, नॉमी मीन्स नॉलेज, मीन्स वेरियस टाइप ऑफ टैक्सान डाटा और स्पीसीज रिलेटेड इंफॉर्मेशन गेंड बाई एस विद द स्टडी ऑफ बायोडाइवर्सिटी। मीन्स जब हम बायोडाइवर्सिटी की स्टडी करते हैं तब स्पीसीज में अलग अलग फीचर्स की डिफरेंट डाटा या इंफॉर्मेशन हमें मिलती है। इन डाटा या इंफॉर्मेशन को एक फिक्स प्रोसीजर के अकॉर्ड डिफरेंट प्रिंसिपल्स के आधार पर उन्हें क्लासिफाई करना, उनका नॉमेनक्लेचर करना, उनका आइडेंटिफिकेशन करना ही टैक्सोनॉमी है। मीन्स टैक्सोनॉमी इज द ब्रांच ऑफ बायोलॉजी व्हिच डील विद द स्टडी ऑफ प्रोसीजर स्टडी ऑफ प्रिंसिपल दैट प्रोसीजर आर प्रिंसिपल्स यूटिलाइज इन क्लासिफिकेशन नॉमेनक्लेचर आइडेंटिफिकेशन ऑफ डिफरेंट टाइप ऑफ ऑर्गेनिज्म। सो डियर स्टूडेंट, फर्स्ट वर्ड हमने जाना व्हाट इज़ द क्लासिफिकेशन। ऑर्गेनिज्म को सिस्टमेटिकली किसी एक क्लास में अरेंज करना, किसी एक ग्रुप का पार्ट बनाना या किसी एक ग्रुप में उसमें पाए जाने वाले करेक्टर्स के बेस पर उसे अरेंज करना क्लासिफिकेशन है। टैक्सोनॉमी क्या है? टैक्सोनॉमी बायोलॉजी की एक वह ब्रांच है जिसमें हम डिफरेंट प्रोसीजर और प्रिंसिपल्स को यूज करते हैं ताकि हम क्लासिफिकेशन, नॉमेनक्लेचर और आइडेंटिफिकेशन कर सकें उस पर्टिकुलर लिविंग ऑर्गेनिज्म का। थर्ड वन इज़ द सिस्टमैटिक। सिस्टमैटिक मीन्स इट इज़ डील विद द स्टडी ऑफ डाइवर्सिटी ऑफ ऑर्गेनिज्म एंड देयर कंपेरेटिव एंड इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप which are based on their comparative morphology, comparative anatomy, ecology, physiology, biochemistry, biochemical facts, characters। means systematic biology की वह branch है जिसमें हम different diversified living organisms की comparative study करते हैं। comparative study means हम evolutionary trend की study करते हैं। means हम जैसे example suppose then the first living organism at the earth is the virus। how can we say that this is the first living organism at the earth because it is originated from non-living material and to be a living। means viruses have both type of character, some character of non-living and some character are of living। by viruses is have a development means evolution and modified into bacteria or other living organism। means one living species is interconnected with a previous and advanced species, it is the interconnection। means systematics at the branch where we deal with the study of diversity of organism, their comparative and evolutionary relationship। hum wahan par their anatomy we are compare two species on the basis of their morphology, on the basis of their anatomy, on the basis of their ecology, on the basis of their physiology or biochemistry character। means classification में हम different organism को उनमें पाए जाने वाले characters के आधार पर उन्हें एक group या class में arrange करते हैं। टैक्सोनॉमी बायोलॉजी की वह ब्रांच है जिसमें प्रोसीजर और प्रिंसिपल का यूटिलाइज करके हम लिविंग ऑर्गेनिज्म का क्लासिफिकेशन, उनका नॉमेनक्लेचर और उनका आइडेंटिफिकेशन करते हैं। सिस्टमैटिक बायोलॉजी की वह ब्रांच है जिसमें हम डिफरेंट लिविंग ऑर्गेनिज्म की कंपेरेटिव और इवोल्यूशनरी स्टडी करते हैं। हम कंपेयर करते हैं डिफरेंट ऑर्गेनिज्म को उनकी एक्सटर्नल कैरेक्टर मीन्स मॉर्फोलॉजी के बेस पर। हम डिफरेंट लिविंग ऑर्गेनिज्म को कंपेयर करते हैं उनमें पाए जाने वाले इंटरनल फीचर्स मीन्स एनाटॉमी के बेस पर, उनके हैबिटेट मीन्स इकोलॉजी के बेस पर, उनके मैकेनिज्म मीन्स फिजियोलॉजी के बेस पर और उनमें होने वाले डिफरेंट बायोकेमिकल रिएक्शन मीन्स बायोकेमिकल कैरेक्टर्स के बेस पर, और हम उन्हें पर्टिकुलर क्लास में क्लासीफाई कर देते हैं। तो अपन कह सकते हैं क्लासिफिकेशन टैक्सोनॉमी एंड सिस्टमैटिक इंटरकनेक्टेड टू ईच अदर बट नॉट सिन नाउ norms to each other। means classification
टैक्सोनॉमी और सिस्टमेटिक एक दूसरे से रिलेटेड तो हैं, लेकिन यह एक दूसरे के सिनोनिम्स हैं ये नहीं कहा सकता। क्यों? क्लासिफिकेशन में हम स्पीसीज़ में पाए जाने वाले कैरेक्टर के बेस पर उन्हें किसी ग्रुप या क्लास का पार्ट बनाते हैं। उन्हें एक ग्रुप या क्लास में अरेंज करने के लिए हम निश्चित प्रिंसिपल और निश्चित प्रोसीजर्स को फॉलो करते हैं, तब वो टैक्सोनॉमी होती है। और उसे टैक्सॉन के फॉर्म में अरेंज करने के लिए हम उसकी कंपेरेटिव और एवोल्यूशनरी स्टडी करते हैं डिफरेंट नॉर्म्स पर, मॉर्फोलॉजी, एनाटॉमी, इकोलॉजी, फिजियोलॉजी और बायोकेमिस्ट्री के बेस पर, तब हम उसे सिस्टमैटिक्स के नाम पर जानते हैं। सो डियर स्टूडेंट, नीड ऑफ क्लासिफिकेशन, फर्स्ट क्वेश्चन, व्हाट इज़ द बायोडाइवर्सिटी? सेकंड क्वेश्चन, व्हाई डू वी नीड टू क्लासीफाइड द डिफरेंट लिविंग ऑर्गेनिज्म? थर्ड, व्हाट डू मीन्स बाई क्लासिफिकेशन, टैक्सोनॉमी एंड सिस्टमैटिक्स? सो डियर स्टूडेंट, वी आर गोइंग टू स्टडी द न्यू टर्म्स, दैट इज द नॉमेनक्लेचर। डियर स्टूडेंट, न्यू टर्म्स नॉमेनक्लेचर। फर्स्ट ऑफ ऑल, इट इज नेसेसरी टू गिव नेम टू ऑर्गेनिज्म ड्यूरिंग द क्लासिफिकेशन। टू टाइप ऑफ नेम्स आर हर्ड बाई यू, कॉमन और वर्नाकुलर नेम, साइंटिफिक नेम। डियर स्टूडेंट, नॉमेनक्लेचर की प्रोसेस टैक्सोनॉमी और सिस्टमेटिक के द्वारा जस्टिफाई की जाती है। अभी हमने थोड़ी देर पहले डिस्कस किया कि डिफरेंट टाइप का प्रोसीजर प्रिंसिपल जो कि कंपेरेटिव और इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप पर स्टैंड होते हैं, उनके थ्रू पर्टिकुलर लिविंग ऑर्गेनिज्म को एक साइंटिफिक नेम प्रोवाइड किया जाता है। हमारे पास डिफरेंट लिविंग ऑर्गेनिज्म के दो तरह के नाम देखने को मिलते हैं। सम आर लोकल नेम, सम आर साइंटिफिक नेम। यदि हम हिस्ट्री की चर्चा करें ओल्ड ए, तब हम क्या देखते हैं? वेरी बिगनिंग द मैन हैड स्टार्टेड नेमिंग प्लांट एंड एनिमल्स प्रेजेंट थाउजेंड अराउंड देम। दीज कॉमन नेम्स आर यूजली लोकल नेम्स। दीज नेम डिनोट सम स्पेशल कैरेक्टर। समटाइम डिफरेंट टाइप ऑफ प्लांट्स हैव सिमिलर कॉमन नेम्स बिसाइड ऑर्गेनिज्म इज आल्सो नोन बाय डिफरेंट लोकल नेम्स। डिफरेंट प्लेसेस ऑफ सम कंट्रीज हैंस वन फेस ग्रेट डिफिकल्टी। मीन्स हमने सबसे पहले हमारे चारों तरफ, जब से हमने देखा हमारे चारों तरफ पाए जाने वाले लिविंग ऑर्गेनिज्म में उनके प्लेस के बेस पर, उनमें पाए जाने वाले कैरेक्टर या इम्पोर्टेंस के बेस पर, अलग अलग जगहों पर एक ही प्लांट्स के अलग नाम देखने को मिले, जैसे पोटैटो, आलू, बटाटा, कूटा। इस तरह से हमें कई नाम देखने को मिले। ये नाम ऑथेंटिक नहीं थे, इन्हें लॉन्च करना कठिन काम था। क्यों? एक ही स्पीसीज के अलग अलग नाम अलग अलग प्लेसेस में देखने को मिलते थे, पहला। सेकंड, इनका कोई साइंटिफिक बेस नहीं था जिस नाम बेस पर इनका नॉमेनक्लेचर किया जाता था। आफ्टर दैट वी टेक द सेकंड टाइप ऑफ नेम, साइंटिफिक नेम। साइंटिफिक नेम्स ऑफ ऑर्गेनिज्म आर एक्सेप्टेबल इन एनी पार्ट ऑफ द होल वर्ल्ड। ओनली वन साइंटिफिक नेम इज गिवन टू ईच ऑर्गेनिज्म। मीन्स हमने डिफरेंट प्रोसीजर, डिफरेंट प्रिंसिपल्स जो कि इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप पर बेस थे, उनके बेस पर ईच एक स्पीसीज, एक नाम, एक यूनिवर्स, यह लॉन्च किया गया। हमने टू टाइप के सिस्टम्स फॉलो किए, पॉलीनॉमियल सिस्टम ऑफ नॉमेनक्लेचर, बाइनॉमियल सिस्टम ऑफ नॉमेनक्लेचर। मीन्स टू टाइप ऑफ साइंटिफिक नॉमेनक्लेचर आर फॉलोड बाई अस, पॉलीनॉमियल्स सिस्टम ऑफ नॉमेनक्लेचर मीन्स सेकंड, बाइनॉमियल नॉमेनक्लेचर सिस्टम। फर्स्ट हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि पॉलीनॉमियल सिस्टम ऑफ नॉमेनक्लेचर में हम किस तरह से किसी स्पीसीज का नॉमेनक्लेचर करते हैं। पॉलीनॉमियल नॉमेनक्लेचर इज द फर्स्ट साइंटिफिक सिस्टम ऑफ नॉमेनक्लेचर। इन दिस सिस्टम एन ऑर्गेनिज्म वाज रिप्रेजेंटेड इन फॉर्म ऑफ डिस्क्रिप्टिव वर्ड्स। दीज नेम एग्जिबिटेड बाई ऑल मेन कैरेक्टर्स ऑफ ऑर्गेनिज्म। फॉर एग्जाम्पल, पॉलीनॉमियल सिस्टम द प्लांट क्राइसैंथेमम। क्राइसैंथेमम सेक्स लाइटिस फोलेट ग्रेमिनस अम्बेलिकल स्कोरियम विच मीन्स रॉक। इसका मतलब ये हुआ, हम पॉलियन नॉमियल नॉमेनक्लेचर में हम
उस पर्टिकुलर स्पीसीज में पाए जाने वाले स्पेशल करेक्टर को इस तरह अरेंज करते हैं कि एक लॉन्ग टर्म्स नेम निकल कर बाहर आता है, जिसमें उसमें पाए जाने वाले सभी करेक्टर सबमिट होते हैं। पॉलीमिस मैनी नॉमिनल मिस नेम, जब हम एक ही स्पीसीज के में कई वर्ड्स या कई स्पेशल करेक्टर्स के सिंबलों को ऐड करके कई वर्ड्स का नाम डेवलप करते हैं, तब वो पॉलीनोमियल्स के नाम पर जाना जाता है। सपोज देन अ प्लांट इज क्रायोफिल्लम। क्रायोफिल्लम का नाम दिया गया क्या? क्रायोफिल्लम सेक्स टेलिस फॉलिस ग्रेमिनियस अम्बेलियस कोरियम। हाउ मेनी वर्ड्स? दीज आर की वर्ड्स। फर्स्ट इज कॉरियोफिल्लम क्रायोफिल्लम। क्रायोफिल्लम मीन्स का मतलब ये होता है ऐसे प्लांट जो कि ग्रो होते हैं रॉक्स पर। मीन्स दैट टाइप ऑफ आर्मीज दे ग्रो ऑन द रॉक्स। सो क्रायोफिल्लम मीन्स दोज प्लांट आर इन एनिमल्स दे आर ग्रो इन द रॉक्स। सेकंड सेक्सिलिटिस फॉलिस ग्रेमिनियस अम्बेलिकस कॉरियम, जिसमें अम्बेल का मीन्स इज अ टाइप ऑफ इनफ्लोरेसेंस, कॉरम्बियम इज द टाइप ऑफ इनफ्लोरेसेंस। इस तरह से हमने एक बड़ा नाम जाना। टूप मीन्स हमने किसी स्पीसीज में जितने भी स्पेशल करेक्टर थे उनके सिंबल्स को एक पर्टिकुलर सीरीज में अरेंज किया, तब हमें एक पॉली वर्ड्स का नाम मिलता है, उसे हम पॉली नॉमिनल नॉमिनक्लेचर के नाम पर जानते हैं। इसमें दो प्रॉब्लम्स थी, टू डिफिकल्टीज एट दिस प्रॉब्लम। फर्स्ट, इसे रिमेंबर और प्रोनाउंस करना कठिन था या सिंपल नहीं था। सेकंड, इसका यूज प्रॉपर नहीं था, यह यूज लेस था बड़ा होने के कारण। तो पहला साइंटिफिक नेम में पहला सिस्टम हमने फॉलो किया पॉलीनोमियल नॉमेनक्लेचर, जो कि बेस्ड होता था उस पर्टिकुलर स्पीसीज में पाए जाने वाले स्पेशल करेक्टर्स के बेस पर। इसका यूज़ साइंटिफिकली अधिक है, रिसर्चर्स के लिए अधिक है या ब्रॉड स्टडी करने वालों के लिए अधिक है। प्रॉब्लम या डिफ़िकल्टी ये है कि इसको रिमेंबर और प्रोनाउंस करना कठिन है क्योंकि ये बड़ा है। सेकंड, ये एक कॉमन पर्सन के लिए यूजलेस है क्योंकि इसका इतना यूज नहीं है। सेकंड इज़ द बाई नॉमियल सिस्टम ऑफ नॉमेनक्लेचर, इट इज़ द बेस्ट नॉमेनक्लेचर एट द वर्ल्ड। पॉलीनोमियल नॉमेनक्लेचर हाईली टफ रहा, हैंस इसे रिप्लेस करने के लिए बाई नॉमियल नॉमेनक्लेचर सिस्टम रिलीज किया गया। इसे प्रेजेंट किया नॉमेनक्लेचर इज ए लाइनियस, क्रेडिट जाता है कैरोलस लिनियस का, लेकिन फैक्ट ये है कि इसे प्रेजेंट या डेवलप किया गास्पर्ड बाहिन ने। मीन्स ये हुआ, ये सिस्टम इंक्लूड करता है दो नेम, पहला स्पीसीज और पहला जीनस और सेकंड स्पीसीज को, जैसा कि नाम है इसका बाइनोमियल। मीन्स ईच इज स्पीसीज नेम हैव टू पार्ट, फर्स्ट रिप्रेजेंट टू जीनस, सेकंड रिप्रेजेंट टू स्पीसीज। इट इज़ डेवलप्ड बाय कैरोलस लिनियस एंड इट इज़ डेवलप्ड बाय गास्पर्ड बाहिन। मीन्स बाय पॉलीनोमियल नॉमेनक्लेचर की क्रिटिकलिटी को देखते हुए बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर प्रपोज करके इसे उसकी जगह रिप्लेस किया गया। इसे डेवलप करने का श्रेय कैरोलस लिनियस, इसे प्रपोज करने का श्रेय कैरोलस लिनियस और इसे डेवलप करने का श्रेय गास्पर्ड बाहिन को जाता है। जैसा कि ये नाम है बाई मीन्स टू, नॉमियल मीन्स नेम, हर स्पीसीज का नॉमेनक्लेचर करते समय उस पर दो पार्ट रखे जाते हैं, पहला पार्ट जीनस और सेकंड पार्ट स्पीसीज को रिप्रेजेंट करता है। बाइनोमियल सिस्टम ऑफ नॉमेनक्लेचर इंक्लूड फॉलोइंग रूल्स फॉर क्लासिफिकेशन और नॉमेनक्लेचर। फर्स्ट रूल, नेम ऑफ ईच ऑर्गेनिज्म इज रिप्रेजेंटेड बाय टू पार्ट्स। इट्स फर्स्ट पार्ट इज कॉल्ड जेनरिक और जीनस नेम एंड द सेकंड पार्ट एज अ स्पेसिफिक और स्पीसीज नेम। द साइंटिफिक नेम ऑफ इंडियन बर्ड गौरैया इज पासर डोमेस्टिका। हियर द पासर डिनोट जेनरिक एंड डोमेस्टिकस डिनोट्स स्पीसीज। इस रूल के बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर में कुछ रूल्स लॉन्च किए गए। इन रूल के अकॉर्ड हर स्पीसीज के का नॉमेनक्लेचर टू पार्ट से होगा, फर्स्ट जेनरिक और सेकंड स्पीसीज को शो करेगा। सपोज देन ह्यूमंस का साइंटिफिक नेम होमो सेपियंस है। होमो यहाँ पर जीनस और सेपियंस यहाँ स्पीसीज को रिप्रेजेंट करता है।
सेकंड रूल, जेनरिक एंड स्पीसीज नेम्स आर यूजली डिराइव्ड फ्रॉम लैटिन और ग्रीक लैंग्वेज। द फर्स्ट लेटर ऑफ जेनरिक नेम ऑलवेज रिटन इन कैपिटल लेटर एंड द रेस्ट इज स्मॉल लेटर, व्हाइल स्पीसीज नेम इज ऑलवेज रिटन इन स्मॉल लेटर ओनली। बोथ जेनरिक एंड स्पीसीज नेम आर प्रिंटेड इन इटैलिक्स, द नेम रिटन बाई हैंड आर अंडरलाइंड सेपरेटली टू इंडिकेट देयर लैटिन ओरिजिन। मीन्स सेकेंड नाम कहता है कि जेनरिक और स्पीसीज नेम जो कि लैटिन और ग्रीक लैंग्वेज से डिराइव होंगे उन वर्ड्स को यूज किया जाएगा। जेनरिक नेम को स्टार्ट कैपिटल लेटर से ही होगा जबकि स्पीसीज को स्मॉल लेटर में हम लिखना शुरू करेंगे। सो डियर स्टूडेंट, फर्स्ट हमने पॉलीनोमियल सिस्टम ऑफ नामेनक्लेचर जाना, जिसमें उस पर्टिकुलर स्पीसीज में पाए जाने वाले स्पेशल करेक्टर को इंक्लूड किया जाता है, जिससे कई वर्ड्स या कई पार्ट से बना हुआ नाम हमें मिलता है। यह नामेनक्लेचर में इस पॉलीनोमियल नामेनक्लेचर रिसर्चर्स, हायर एजुकेटर या ब्रॉड स्टडी करने वालों के लिए है। सेकंड, बाइनोमियल नामेनक्लेचर में हमने टू पार्ट से बना हुआ नाम नेम की स्टडी करी, फर्स्ट जेनरिक और सेकंड स्पीसीज नेम। आफ्टर दैट वी आर गोइंग टू स्टडी द ट्राइनोमियल सिस्टम ऑफ नामेनक्लेचर। मीन्स हर स्पीसीज का नाम थ्री पार्ट या थ्री वर्ड से मिलकर बना होगा। मीन्स समटाइम्स द थ्री वर्ड्स आर यूज्ड नामेनक्लेचर ऑफ द ऑर्गेनिज्म। दिस इज स्पेशली डन इन केस ऑफ एनिमल। चलिए एक एग्जाम्पल लेते हैं। कभी कभी हम बाइनोमियल की जगह ट्राइनोमियल नामेनक्लेचर पर्टिकुलर एनिमल्स में हम प्रोड्यूस करते हैं या यूज करते हैं। सपोज एन एग्जाम्पल लेते हैं, होमो सेपियंस सेपियंस। ह्यूमंस का कॉमन नेम होमो सेपियंस सेपियंस है। यहाँ फर्स्ट वर्ड यह बताता है कि यह इसका जीनस या जेनरिक नेम होमो है। सेकंड वर्ड सेपियंस स्पीसीज को शो करता है और थर्ड वर्ड जो है सेपियंस वो जूलॉजिकल लिटरेचर का वर्ड है जिसका मतलब सब स्पीसीज होता है। मींस ये हुआ कि बाइनोमियल नामेनक्लेचर हैव टू पार्ट्स, फर्स्ट इज द जेनरिक नेम, सेकंड इज द स्पीसीज नेम। बट ट्राइनोमियल नामेनक्लेचर हैव थ्री पार्ट, फर्स्ट इज जेनरिक नेम, सेकंड इज स्पीसीज नेम एंड थर्ड वन इज द सब स्पीसीज नेम। मतलब ये हुआ कि बाइनोमियल नामेनक्लेचर में जीनस और स्पीसीज के फॉर्म में दो वर्ड रखे जाते हैं, जबकि ट्राइनोमियल नामेनक्लेचर में हम जीनस, स्पीसीज और सब स्पीसीज को कैटेगराइज या क्लासिफाई करते हैं। इंटरनेशनल रूल फॉर नामेनक्लेचर, इंटरनेशनल कोड ऑफ बॉटेनिकल नामेनक्लेचर ICBN, इंटरनेशनल कोड ऑफ जूलॉजिकल नामेनक्लेचर ICZN, इंटरनेशनल कोड फॉर बैक्टीरियल नामेनक्लेचर ICVN, इंटरनेशनल कोड ऑफ वायरस नामेनक्लेचर ICVN। इन डिफरेंट इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस द्वारा नामेनक्लेचर करने के लिए अलग अलग समय पर डिफरेंट गाइडलाइन दी गई। प्रेजेंट टाइम पर इन सभी ऑर्गेनाइजेशंस के द्वारा नामेनक्लेचर, किसी ऑर्गेनिज्म का नामेनक्लेचर्स के लिए जो गाइडलाइन दी गई उनके बारे में हम डिस्कस करने जा रहे हैं। अकॉर्डिंग टू इंटरनेशनल रूल्स ऑफ नामेनक्लेचर ईच ऑर्गेनिज इज गिवन वन साइंटिफिक नेम। इट हैव टू वर्ड्स, फर्स्ट जेनरिक एंड सेकंड स्पीसीज, थर्ड वर्ड इज ऑल्सो एडेड इन फॉर्म ऑफ सब स्पीसीज। मीन्स इंटरनेशनल नामेनक्लेचर रूल्स के अकॉर्ड इस धरती पर या इस यूनिवर्स पर एक स्पीसीज का एक ही नाम होगा जो थ्री या टू वर्ड से मिलकर बना होगा, जिसमें फर्स्ट वर्ड जेनरिक, सेकंड स्पीसीज और थर्ड सब स्पीसीज को शो करेगा। एनी साइंटिफिक नेम इज़ कंपोज्ड ऑफ टू वर्ड्स डेराइव्ड फ्रॉम आइदर लैटिन और ग्रीक। ये भी जो जेनरिक स्पीसीज या सब स्पीसीज नेम मेंशन किए जाएंगे उनकी ओरिजिन लैटिन या ग्रीक होनी चाहिए। द साइंटिफिक नेम आर ऑलवेज रिटन इन इटैलिक्स और जेनरिक एंड स्पेसिफिक नेम अंडरलाइंड सेपरेटली। या तो हम इन वर्ड्स को इटैलिक्स में मेंशन करें या तो हम इन्हें रिटन करने के बाद अंडरलाइन करें। जेनरिक नेम इज ऑलवेज रिटन फर्स्ट एंड देन स्पीसीज नेम। रूल बाइनोमियल और ट्राइनोमियल नामेनक्लेचर के अकॉर्ड हमें सबसे पहले जेनरिक, इसके बाद स्पीसीज और इसके बाद हमें सब स्पीसीज नाम मेंशन करना है। जेनरिक नेम बिगिन विद कैपिटल लेटर, स्पीसीज नेम इज बिगिन विद स्मॉल लेटर।
द साइंटिफिक नेम शुड नॉट बी कंट्रोवर्सियल एंड इट शुड बी एप्लीकेबल नॉर्मली ऑल थ्रू द वर्ल्ड मीन्स वन ऑर्गेनिज्म वन नेम एंड वन वर्ल्ड मीन्स हर ऑर्गेनिज्म या एक स्पीसीज का एक ही नाम इस पूरे वर्ल्ड में होगा वो उसमें कोई कंट्रोवर्सी नहीं होगी मीन्स दैट वर्ड शुड बी एप्लीकेबल थ्रू आउट द वर्ल्ड द साइंटिफिक नेम शुड बी शॉर्ट एंड ईजी टू प्रोनाउंस हम इसका नाम इस तरह से मेंशन करें कि उनका नाम ईजी हो और प्रोनाउंस करने में सरलता हो प्लांट नामनक्लेचर शुड बी डिफरेंट फ्रॉम एनिमल नामनक्लेचर देयर शुड नॉट बी एनी सिमिलरिटीज बिटवीन टू द नेम्स proclaimed by Linnaeus should be given priority in nomenclature. So these are the guidelines are released by various international organization to the nomenclature and their rules. Dear student, after this we are going to study the tools for study of taxonomy or concept of species and taxonomic hierarchy. Dear student, concept of species. Species is the initial, smallest and basic unit of classification. This concept is given by John Ray. Means species concept is given by John Ray. Species हमारे classification की unit है या सबसे developed or evolved unit है जिसे John Ray ने concept माना. How we can say that हम कैसे कह सकते हैं कि यह सारे मेंबर एक ही स्पीसीज के मेंबर हैं या एक ही स्पीसीज के सदस्य हैं करेक्टर इज दैट इफ ऑफ स्प्रिंग आर इंटरब्रीड टू ईच अदर एक ही स्पीसीज के सभी सदस्य एक दूसरे से सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कर सकते हैं मीन्स इंटरब्रीडिंग कर सकते हैं मीन्स अपने ही जैसी मॉर्फोलॉजिकल और इंटर एनाटॉमिकल इंटरब्रीड फ्रीली परफॉर्म कर सकते हैं वो एक स्पीसीज के सदस्य कहलाते हैं मीन्स स्पीसीज कॉन्सेप्ट इज गिवन बाय जॉन रे इसे इनिशियल बेसिक यूनिट क्लासिफिकेशन की माना यह जाता है एक ही पेरेंट से प्रोड्यूस हुए ऑफ स्प्रिंग ही एक स्पीसीज के होते हैं मीन्स जो आपस में इंटरब्रीडिंग या सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के थ्रू अपनी ऑफ स्प्रिंग प्रोड्यूस कर सकते हैं वो स्पीसीज के नाम पर जाने जाते हैं सेकंड इज द जीनस वेरी स्पीसीज बोथ आर सिमिलर इन अ पर्टिकुलर ट्रेट दैट आर सबमिटेड इन अ पर्टिकुलर क्लास दैट इज नोन एज द जीनस समान स्पीसीज वाले ऐसे मेंबर जिसमें एक पर्टिकुलर कैरेक्टर या ट्रेड सिमिलर होता है उन्हें हम एक जीनस में कैटेगराइज कर देते हैं नेक्स्ट वन इज द फैमिली एक ही जीनस में डिफरेंट जीनस में एक ऐसा कैरेक्टर जो सभी में सिमिलर हैं तब हम उन्हें एक फैमिली में कंबाइन करते हैं इसी तरह फैमिली ऑर्डर ऑर्डर क्लास क्लास फाइलम और लास्ट में फाइलम या डिवीजन किंगडम में शामिल होता है डियर स्टूडेंट टूल्स फॉर स्टडी ऑफ टैक्सोनॉमी हम किन किन वे से टैक्सोनॉमी क्लासिफिकेशन सिस्टमेटिक आइडेंटिफिकेशन ऑफ पर्टिकुलर लिविंग ऑर्गेनिज्म देयर इंपॉर्टेंस देयर मेरिट देयर डीमेरिट्स यदि हम सैंपल वे पर जानकारी चाहते हैं तो हम पर्टिकुलर टूल्स का यूज करते हैं और इनका आइडेंटिफिकेशन सरल हो जाता है फर्स्ट इज हर्बेरियम सेकेंड इज बॉटेनिकल गार्डन नेक्स्ट वन इज द म्यूजियम एंड लास्ट वन इज द जूलॉजिकल पार्क So dear student, at next video we have learnt this terminology. Your homework is that you have consulted your reference books or other sources of knowledge to learn the various zoological park and botanical garden all over the world and India gain their knowledge just like National Botanical Garden Lucknow, Lloyd Botanical Garden Darjeeling India, Royal Botanical Garden Sibapur Kolkata. कुछ एग्जाम्पल हमने आपके सामने रखे सो कंसल्ट योर रेफरेंस बुक्स और कंसल्ट अनदर सोर्स ऑफ नॉलेज टू गेन द नॉलेज ऑफ वेरियस जूलॉजिकल पार्क देयर एरिया various botanical garden all over the world and India. Thank you. Have a nice day.
Dear student, one thing is also on here. Binomial system of nomenclature. Previous classes you have learnt various names of animals and plants that are scientific. So search the scientific name of that organism which are found around us. हमारे आसपास, हमारे surroundings में जो भी living organism है, हम different reference books और source के through उनका nomenclature या उनका scientific नाम ढूंढने की कोशिश करें. Thank you. Have a nice day.